میں دکھا سے خدا کے خادم جناب سلطان بشک پروفیسر ڈاکٹر ریاض چودھر سنگھ کی کلام بیانی کی خدمت کے سر انجام دے آپ سب کی بھرپور تعریف. مسیح کے عظیم اور جلالی نام میں آپ سب کو اسلام. جن کے پاس کلام مقدس امیر ساتھ بائبل مقدس کو کھولیے, ایوب 14 باب اور اس کی پہلی آیت سے پڑھیں گے. ایوب 14 باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے, انسان جو عورت سے پیدا ہوتا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہے, وہ پھول کی طرح نکلتا اور کاٹ ڈالا جاتا ہے, وہ سایہ کی طرح اڑ جاتا ہے اور ٹھہرتا نہیں. سو کیا تو ایسے پر اپنی آنکھیں کھولتا ہے اور مجھے اپنے ساتھ عدالت میں گھسیٹتا ہے؟ ناپاک چیز میں سے پاک چیز کون نکال سکتا ہے؟ کوئی نہیں. اس کے دن تو ٹھہرے ہوئے ہیں اور اس کے مہینوں کی تعداد تیرے پاس ہے, اور تو نے اس کی حدوں کو مقرر کر دیا ہے جنہیں وہ پار نہیں کر سکتا. کلام مقدس کا پڑھا اور سنا جانا مالی باعث برکت ہو. تشریف رکھیے. آسمان اور زمین کے خالق و مالک اے زندہ خداوند, میں تیرا شکر تیری تعریف اور تیری ستائش کرتا ہوں. تو اپنے لوگوں پر رحم کرتا اور انہیں دکھوں اور مصیبتوں سے چھڑاتا ہے. میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تیرے لوگ تیرے گھر میں تیرے حضور جمع ہیں تاکہ تو انہیں دکھوں اور مصیبتوں سے چھڑائے. میں اپنے آپ کو تیرے حضور لایا ہوں تاکہ میں اپنے علم عقل اور دانائی سے نہیں تیرے پاک روح کے وسیلہ سے تیری گہری اور امید باتوں کو بیان کر سکوں. میری دعا کو سن اور قبول فرما. اے باپ, یہ دعا مانتا ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا میں یسوع مسیح کے وسیلہ سے. آمین. خدا کے زندہ مقدس کلام میں ایوب 14 باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے, انسان جو عورت سے پیدا ہوتا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہے. آج کا ہمارا مضمون ہے, یسوع تمام مسائل کو حل کر سکتا ہے. آج کا مضمون ہے, یسوع تمام مسائل کو حل کر سکتا ہے. عزیزو, ہمارے تمام مسائل, ہمارے تمام دکھ اور ہماری تمام مصیبتوں کو خدا دور کر سکتا ہے. اور بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ ہر انسان جو عورت سے پیدا ہوا ہے اس کی زندگی میں دکھ ہیں اور مصیبتیں ہیں, پریشانیاں ہیں, بیماریاں اور بدحالی اور پریشانی اس کی زندگی میں ہے. لیکن جو خداوند پر بھروسہ رکھتے ہیں اور خداوند پر اعتقاد رکھتے ہیں اور خداوند پر انحصار کرتے ہیں, ان کی زندگی میں یہ مسائل قائم نہیں رہتے, بلکہ خداوند ان مسائل اور ان دکھوں اور بیماریوں کو دور کرتا ہے. اب پہلے ہم سیکھیں گے کہ یہ مصیبتیں اور دکھ اور مسائل کیوں ہماری زندگی میں آتے ہیں.
अजीजो बाइबल ये बयान करती है कि जब इंसान की जिंदगी में दुख आता है, मुसीबत आती है या वो मसाइल में गिर जाता है तो उसके कुछ मकासिद हैं और खुदा उसे उससे कुछ चाहता है। खुदा मसाइल में इंसान को हदायत करता है। इंसानी जिंदगी में दुख तो हैं, लेकिन खुदा इन दुखों से इंसान से बात करता है या इंसान खुदा पर इनसार करता और भरोसा करता है और फिर खुदा उन दुखों को उस मकसद की तकमील के बाद दूर कर देता है। आइए मेरे साथ जरा देखें इंसान 20वां बाब और उसकी 30वीं आयत। खुदा दुखों और मुसीबतों में हमारे दिल को साफ करता है। इंसान 20वां बाब और उसकी 30वीं आयत में लिखा है, कोड़ों के जख्म से बदी दूर होती है और मार खाने से दिल साफ होता है। खुदा के कलाम मुकद्दस में खुदा दुखों और मुसीबतों में डालकर बदी को हमारी जिंदगी से दूर करता है। जब दुख और मुसीबत आते हैं तो खुदा उन दुखों और मुसीबतों में हमें अपनी तरफ खींचता है और जब हमारे दिल में नाराजगी है या दिल में बदी है तो हम अपने आप को उन दुखों में खुदा की मर्जी के सांचे में डालते हैं। और खुदा के कलाम मुकद्दस में इंसान 20वां बाब और उसकी 30वीं आयत में लिखा है, कोड़ों के जख्म से बदी दूर होती है और मार खाने से दिल साफ होता है। यानी दुख उठाने से, मुसीबत उठाने से, परेशानी में इंसान की जिंदगी से बदी को खुदा दूर करता है और उसके दिल को साफ करता है। आपने देखा होगा बहुत से लोग दुखों और मुसीबतों में तब्दील हो जाते हैं। मैं एक शख्स को जानता हूं जो इंतहाई नशा करता और बहुत बुरी जिंदगी बसर करता और फिर वो एक ऐसी मुसीबत में पड़ गया और उस मुसीबत में उसने जो जो उसके लिए रहाई के वसीले थे उसने उन सबको आजमाया और उसके बाद फिर वो खुदा के घर में आया। जब खुदा के घर में आया तो उसने खुदा के कलाम को सुना और उसने उस दुख में ये सीखा कि नशे को छोड़ना है और फिर उसने नशे को छोड़ा। अब वो मुसीबत उसके लिए उस नशे को छोड़ने का सबब बनी। अब एक हॉस्पिटल में गया, वहां उस शख्स को मुंह का कैंसर हो गया और वो बड़े दुख में और बड़ी मुसीबत में और बड़ी अजियत में और खुदा ने उसे इस मुसीबत में सिखाया और इस दुख की हालत में उसे सिखाया कि वो अपने सारे बुरे कामों, अपनी तमाम बदमारियों और खुदा से दूरी पर उसे गौर किया। गोया खुदा दुखों में हमें डायरेक्ट करता है, दुखों में हमें सिखाता है। और फिर उससे मुझे कहा, उससे कहा, बिशप साहब मैं तो अपनी औलाद या नस्लों को भी कह दूंगा कि खुदा से दूरी दुरुस्त नहीं और नशा करना ठीक नहीं और खुदा के हुजूर ना आना ये भी ठीक नहीं। उससे कहा खुदा मुझे हॉस्पिटल से घर ले जाए, मैं तो बस खुदा का डर नहीं छोड़ूंगा और जितना उससे दूर रहा हूं इस दुख में मैंने सीख लिया है
कि मुझे उसकी कुर्बत और हुजूरी में रहना है। असीजों दुखों में इंसान सीखता है और दुखों में और मुसीबतों में खुदा उसे डायरेक्शन देता है, खुदा उसे डायरेक्ट करता है और फिर वो महसूस करता है कि ये दुख उसकी ज़िंदगी में उसे उसकी ज़िंदगी को रिफाइन करने का बायस है। जैसे कोड़ों के जख्म से बदी दूर होती है, अब जब कोड़े बरसते हैं दुख तो पहुंचता है, अजियत तो होती है और मुसीबत तो है, मसला तो है, लेकिन उसके साथ ही अपने उन कोताहियों और गुनाहों का इंसान इकरार करता है। और मैंने अपनी इस खादमाना दौर में देखा, खिदमत में मैंने देखा कि बेशतर लोग दुख और मुसीबत में खुदा के घर का रुख करते हैं, दुख और मुसीबत में खुदा से दुआ करते हैं और दुख और मुसीबत में खुदावन की पनाह में आते हैं। इसके मानी है कि उनकी जिंदगी में बदी जो उन्हें खुदा से दूर रखती है वो उसे छोड़ते हैं और खुदा के कदमों में आते हैं और फिर मुसीबत में अपना तजजिया करते हैं, एनालाइज करते हैं कि कौन सा गुनाह, कौन सी खता हमसे सरजद हुई। मैं एक खातून के पास हॉस्पिटल गया जो कि बहुत ही दुख में थी और उससे कहा बिशप साहब, मैं तो याद करती रहती हूँ कि कौन सा मुझसे गुनाह हुआ, कौन सी मुझसे खता हुई और क्या मेरी ज़िंदगी में ऐसी बात थी, और मैं सोचती हूँ और जो जो मुझे याद आता है उससे मैं तायब होती हूँ और खुदा से मुआफ़ी भी मांगती हूँ। अजीज़ो, दुख में इंसान अपना तजिया करता है और अपनी ज़िंदगी से नाराज़गी को, अपनी ज़िंदगी से बदी को, अपनी ज़िंदगी से वो बातें जो खुदा को नापसंद है उनको उस मुसीबत में दूर करता है और तायब होता है। दुख में इंसान खुदा की तरफ रुझ आता और खुदा उसे गाइड करता है और उन दुखों में खुदा उसके दिल को साफ करता है। जैसा इम्साल 20वां बाब और उसकी 30वीं आयत में लिखा है, कोड़ों के जख्म से बदी दूर होती है और मार खाने से दिल साफ होता है। मार खाने से दिल साफ होता है। जब हम दुखों और मुसीबतों के बमर में, परेशानियों और मसाइल की इस जिंदगी में अपने आप पर गौर करते हैं तो फिर अपने दिल को साफ करते हैं। और एक शख्स, उसके बहुत बड़ा गहरा जख्म था और मेरे सामने ही उसके तकरीबन पूरी पट्टी जो है, पूरा गौत वो उसमें मेडिसिन में उसके अंदर और बहुत गहरा, और जब वो उसे साफ करते तो वो तड़प उठता, मुसीबत और दुख होता लेकिन उसको साफ किया जाता और फिर उस साफ होने के बाद ही वो शुरू में तो उसने कहा मैं ये मुझे और दुख पहुंचता है इसलिए ये ना करें और उसका जख्म खराब हो गया। जब अन्न छोड़ देते हैं तो जख्म और खराब होते हैं। उसे ये कि मुझे दुख नहीं पहुंच रहा, मैं रिलीफ में हूं और उसका दुख में ना होना बहुत बड़े दुख का बायस बन गया। लेकिन जब उस दुख में वो उसके जख्म को साफ करते तो वो तड़प उठता, परेशान होता, लेकिन फिर जब वो जख्म साफ हो गया अब उस जख्म ने हीला होना शुरू कर दिया। इसी तरह हमारी जिंदगी में मसाइल, हमारी जिंदगी में परेशानियां ये दुख का बायस तो हैं लेकिन इसके साथ ही ये हमारे दिल को साफ करती है और इस तरह साफ करती है कि हम खुदा की मर्जी के ऐन सांचे में डल जाते हैं। हमारा दिल उस कदर साफ हो जाता है कि जो खुदा
हमसे रिक्वायर करता है और फिर हम खुदा की मर्सी के ताबे उस दुख में हो जाते हैं और इस तरह खुदा उन दुखों और मुसीबतों से हमें आपकी तरफ रागिब करता है, हमारा दिल साफ हो जाता है और हम उन बदी और नाराजगी से खलासी पाते हैं। और जब बदी दूर हो जाती है, दिल साफ हो जाता है, तो फिर हम खुदा के कदमों में आते हैं और वो हमारे सारे मसाइल, हमारी सारी परेशानी, हमारे तमाम दुख वो दूर कर देता है। लेकिन उस जैसा मैंने अभी आपको बताया, जख्म की खराबी के बायस हीलम नहीं हो सकता, और अगर उस तकलीफ दा अमल से ना गुजरे कि उस जख्म को साफ किया जाए, अगर उस अमल से नहीं गुजरते और ज्यादा जख्म खराब होकर कैंसर बनकर मौत वाकया हो सकती है। इसी तरह खुदा हमारी कोताहियों, हमारी नाआकबत अंदेशियों, हमारी नाराजगियों और हमारे उन गुनाहों के सबब से हमें मुसीबतों में डालता ताकि हम रिफाइन हो जाए, हम उन मुसीबतों में खुदा के कदमों में आए, हम उन मुसीबतों में खुदा की रसूली में आए और उन मुसीबतों में हम वो जो चाहता है बिल्कुल वैसे हो जाए अजीजो, और जैसे ही हम उसके मर्सी के मुताबिक होते हैं, यानी बदी दूर होती है और दिल साफ होता है। जब बदी दूर होती है जिंदगी से, तो खुदा मसाइल को हल करना शुरू करता है और मसाइल हल हो जाते हैं। और जब दिल से बदी जाती है, तो फिर खुदा उन सारे दुखों और उन सारी बीमारियों और उन सारी परेशानियों और उन सारे मसाइल को अपनी कुदरत कामिला से हल करता है। और ये है असल मकसद जो खुदा हमसे चाहता है। और दूसरी बात, खुदा इन मुसीबतों में हमें जांचता है। जब मुसीबत आती है, खुदा हमें इंस्पेक्ट करता है। पहली बात, खुदा हमें डायरेक्ट करता है, दूसरी इन्हें हमें इंस्पेक्ट करता है, हमारी इंस्पेक्शन करता है। जब दुख आता है तो वो हमें इंस्पेक्ट करता है। आइए मेरे साथ देखिए याकूब का आम खत, याकूब पहला बाब उसकी दूसरी आयत में लिखा है, ऐ मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है और सब्र को अपना पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम्हें किसी बात की कमी न रहे। अब गौर करें, जब तरह तरह की आजमाइशें आती है, कभी कभी आप इस कदर बेदिल हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं और सोचते हैं क्या सारी आजमाइशें मेरे लिए ही हैं, या सोचते क्या सारे दुख मेरे लिए ही हैं, या सोचते हैं कि सारे मसाइल सिर्फ मेरे और मेरे खानदान के लिए ही हैं, और फिर आप इस कदर मायूस हो जाते हैं, आपको कोई राह नजर नहीं आती और आप सोचते हैं कि आजमाइश के बाद आजमाइश, दुख के बाद दुख, मुसीबत के बाद मुसीबत, और ये जाने कि मेरी जिंदगी में आखिर क्या कमी है, क्या कोताही है, क्या मेरी जिंदगी और मेरे खानदान में जो खुदा को नापसंद है, क्या वो अवामिल है। अब फिर आप उनको तर्क करें, और जब आप तर्क करते हैं तो खुदा उन दुखों और मुसीबतों को आपकी जिंदगी से दूर करता है। गोया मुसीबतों, दुखों और मसाइल में खुदा आपको जांचता है, और फिर जब आप समझ लें खुदा के मकसद को, तो फिर याकूब का आम खत पहला बाब
और उसकी तीसरी आयत में लिखा है, तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है। अब जब आप सब्र, अब इसमें एक और खास बात, पहले हमने सीखा कि बदी दूर हो, नंबर दो दिल साफ हो, अब यह एक और बात है कि उस मुसीबत में आप सब्र करें, उस मुसीबत में आपके अंदर खुदा पर भरोसा, खुदा पर यकीन, खुदा की कुदरत कामिला पर इत्मीनान कल्ब हो और आप सोचे कि खुदा सब कुछ कर सकता है, सब कुछ करेगा और वक्त है, अब बस जो खुदा चाहता है वो मैं हो जाऊं, वैसा हो जाऊं, मेरा जहन साफ हो जाए, मेरा दिल पाक हो जाए, मैं बदी को दूर कर दूं और सबर करूं, तो खुदा आपको उन सारे दुखों, मुसीबतों और परेशानियों से निजात देता है। और यकूब का खत पहला बाब और उसकी चौथी आयत में लिखा है, और सबर को अपना पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी न रहे। जब आप दुखों और मुसीबतों में गुजरते हुए अपना तज़िया करते हैं, अपनी कोताहियों से माफी चाहते हैं, अपने गुनाह की माफी के लिए दुआ करते हैं, अपने दिल को बदी से दूर करते हैं, तो फिर खुदा आपके तमाम मसाइल और आपकी परेशानियों को आपकी जिंदगी से दूर करता है। मेरे साथ देखिए जबूर 119वां जबूर 119वां और उसकी 71वीं आयत में लिखा है, अच्छा हुआ कि मैंने मुसीबत उठाई ताकि तेरे आईन सीख लूं, तेरे मुंह की शरीयत मेरे लिए सोने चांदी के हजारों सिक्कों से बेहतर है। अब आपके मसाइल उस वक्त खत्म होते हैं, आपकी महरूमियां उस वक्त खत्म होती हैं, और जो खुदा से आप चाहते हैं वो उस वक्त आपको मिलता है जब आप खुदा के आईन को सीख रहे हैं। और उसके साथ ही जबूर 119वां और उसकी 72वीं आयत में लिखा है, तेरे मुंह की शरीयत मेरे लिए सोने चांदी के हजारों सिक्कों से बेहतर है। एक सुप्रीम बात जो आप सीख रहे और वो ये है कि खुदा का कलाम ये सब चीजों से आला व अरफा है और सोने चांदी के हजारों सिक्कों से ये बेहतर है। और ये बात आप कलाम में, कलाम की अजमत और उसकी फजीलत को दुख में समझ सकते हैं। एक शख्स वो बड़ी मुसीबत में था, बुरी रूह से सताती, कोई भी जाता उसको कहता कलाम पढ़ना, कह रहा जरा पढ़े कलाम, और छोटे बच्चा भी कोता कहता बस कलाम पढ़े और कोई बात ही ना करता। और जब मैं उसके पास गया तो उससे मुझे बताया, उससे कहा बिशप साहब जब कलाम कोई करता तो मैं वहां ठहरता ही ना, मैं वहां से चला जाता और इस कलाम को मैं हाथ भी ना लगाता और इस कलाम को मैं जो अहमियत मुझे देनी चाहिए मैं ना देता। और फिर बुरी रूस पर हमलावर हुई और उसके बाद वो कलाम को सुनता उसे राहत होती और फिर इसी तरह न सिर्फ वो बल्कि उसका पूरा घराना ही खुदा से दूर हो गया और पूरा घराना शैतान की लपेट में आ गया। अब फिर उसके बाद उसे
किसी से जिक्र किया कि मेरे साथ तो ये बस कलाम होता तो ठीक हो जाता। उस वक्त हमारी ऑडियो सीडीज थी, तो उसने उस शख्स ने उसको ऑडियो सीडी दी और वो था जादूगर बेबस, और वो कलाम सुनता और वो कहने लगा कि सारी रात मैं ना बस बंद होता फिर ऑन कर देता, और उसके बाद खुदा उनके घर आया और बड़े गौर से कलाम को सुना। और मुझे बाद में मिला, उसने कहा कि मैं समझता हूं अगर वो कलाम मैं ना सुनता ना तो मैं और मेरा घराना बच ही नहीं सकते। और दूसरी बात कहने लगा कि मैंने ये सीख लिया कि खुदा का कलाम सोने चांदी के हजारों सिक्कों से भी बेहतर है। कहने लगा मैं कलाम को अहमियत नहीं देता था, बस अपने काम में अपने बिजनेस में रुपए पैसे के लिए सोने चांदी के लिए मैं काम करता था, लेकिन सोने चांदी ने मुझे ना बचाया। और उस रुपए पैसे से जो गो के मेरे पास घर में बहुत पड़ा था, लेकिन उस करेंसी ने, उन नोटों ने, उस सैलरी ने और उस रुपए पैसे ने मुझे राहत न पहुंचाई, मुझे राहत पहुंची तो खुदा के कलाम से। और मैंने सीख लिया कि सोने चांदी के हजारों सिक्कों से भी बेहतर है। और कहने लगा कि फिर अब हमारे घर में अगर कोई भी कलाम सुनाता है या कोई खादम आता है तो सब फौरन अपने काम छोड़ छाड़ कर कलाम सुनते हैं। अब बुरी रूह चली गई, मसला हल हो गया, परेशानी को खुदा ने दूर किया। लेकिन उसने सीख लिया और उसके खानदान ने सीख लिया कि खुदा का कलाम सोने चांदी के हजारों सिक्कों से बेहतर है। कई दफा लोगों की सोच होती है, कहते हैं जी पैसा पैसा सब कुछ है। एक बंदा कहने लगा जी बस पैसा हो तो सब कुछ ही है, पैसा है तो सारे रिश्तेदार हैं, पैसा हो तो लोग सलाम करते हैं, पैसा है तो खुशी है। और वो शख्स कहने लगा कि मैं भी यही सोच रखता था, लेकिन जब मुसीबत में पड़ा, जब दुख में दुख के अमल से गुजरा तो मैंने जाना कि रुपया पैसा कुछ नहीं, सब कुछ है तो खुदा और उसका कलाम। दुखों और मुसीबतों में हम सीख लेते हैं, खुदा हमें दुखों में डालकर, मुसीबत के उस बमर में डालकर हमें सिखाता है और हमें वो गाइड करता है और हमारी दुरुस्तगी करता है। अब इसके माने है खुदा दुरुस्तगी करता है, हमारी करेक्शन करता है, हमें दुरुस्त करता है अपने कलाम के वसीला से और कांट छांट करता है अपने कलाम से। फिर जब हम कलाम सुनते हैं तो कलाम जिन बातों से हमें मना करता है हम वो काम नहीं करते, इसलिए कि दुख देख चुके होते हैं और ये भी जान चुके होते हैं कि दुख से खुदा ने निकाला। और फिर खुदा का कलाम कांट छांट करता है, खुदा का कलाम वो चीजें जो हमारी जिंदगी में खुदा की रजा के खिलाफ, खुदा की आइन के खिलाफ, खुदा की मर्जी के खिलाफ है, उन सब का वो कला कमा करता है। हमारी सोच और ख्याल जब कलाम के सांचे में डलते हैं तो फिर हम वो कुछ करते हैं जो खुदा चाहता है, और खुदा क्या चाहता है उसकी मर्जी को हम उसके कलाम से सीखते हैं। और अगर आप कलाम से दूर हैं, आपको नहीं मालूम खुदा क्या चाहता है, खुदा की मर्जी क्या। अजीजो, दुख में खुदा कलाम के वसीला से हमारी दुरुस्तगी करता है, और इसलिए कलाम का सुनना ये बड़ा अहम है। और खुदा चाहता है कि अपने कलाम से हमें अब मुसीबत और दुख में खुदा हमें प्रोटेक्ट करता है, हमारी हिफाजत करता है। मेरे साथ देखिए पदाश 50वां बाब,
خداش 50 باب اور اس کی 20 آیت، تم نے تو مجھ سے بدی کرنے کا ارادہ کیا تھا لیکن خدا نے اسی سے نیکی کا قصد کیا تاکہ بہت سے لوگوں کی جان بچائے، چنانچہ آج کے دن ایسا ہی ہو رہا ہے۔ تم نے تو مجھ سے بدی کرنے کا ارادہ کیا لیکن خدا نے اسی سے نیکی کا قصد کیا۔ آپ کے دشمن جو آپ کے خلاف کچھ کرے گے، خدا اسی سے آپ کی بلائی پیدا کر دے گا۔ وہ آپ کو بدنام کرے گے، خدا اسی بدنامی سے آپ کو نیک نامی پیدا کر دے گا۔ وہ آپ کے بارے میں بری باتیں کہیں گے، لوگ آپ کی طرف پھر بھی آئیں گے۔ ایک شخص، وہ ایک بندے کی بڑی برائیاں کر رہا تھا، بہت زیادہ، اور جس کے سامنے برائیاں کر رہا تھا نا، جب وہ چلا گیا تو وہ بندہ کہنے لگا، پہلے تو میں اس بندے کو کچھ بھی نہیں سمجھا، میں میرا دل چاہتا میں اسے ملوں تو صحیح، اور پھر اس سے ملا تو کہنے لگا کہ جو اس سے کہا وہ تو سب غلط ہے، یہ تو بہت عظیم آدمی ہے۔ اب جس بندے نے برائی کی، خدا نے اس برائی سے اس کی بلائی کو بڑھایا۔ اب اسی طرح وجہ کیا ہے، خدا پروٹیکٹ کرتا ہے، خدا حفاظت کرتا ہے، خدا آپ کے ان دشمنوں کے ارادوں کو جو برے ہیں، خدا اسی سے آپ کے لیے بلائی پیدا کرتا ہے، اس لیے کہ خدا اس مصیبت میں ڈال کر جب آپ رجوع کرتے ہیں، خدا آپ کے لیے ایک بڑا کام کرتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی دکھوں اور مصیبتوں میں ہم خدا کی نظر میں کامل ہونا شروع ہوتے ہیں یا کامل ہو جاتے ہیں ان دکھوں کے سبب سے۔ آئیے میرے ساتھ دیکھیے رومیو 5 باب، رومیو 5 باب اور اس کی 3 آیت میں لکھا ہے، خدا کی کلام مقدس میں 5 باب 3 آیت، اور صرف یہی نہیں بلکہ مصیبتوں میں بھی فخر کرے، یہ جان کر کہ مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے، اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے امید پیدا ہوتی ہے، اور امید سے شرمندگی نہیں ہوتی، کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے۔ اب ان سی مصیبت میں اور اس دکھ میں اور اس پریشانی میں خدا ہمیں سکھاتا، خدا ہمیں تیار کرتا، اور پھر خدا ہمارے دل میں اب خدا کی طرف رجوع کرتے، بدی کو دور کرتے، اپنے ان برے کاموں کو چھوڑتے ہیں، تو خدا ہم میں اپنا روح بخشتا۔ اور اگر دکھ اور مصیبت نہ آئے تو انسان گناہ میں ہی مرتا چلا جائے گا، تو اس طرح خدا ہمیں کامل کرتا ہے، اور خدا ہمارے اندر کام کر رہا ہوتا ہے۔ جب ہم مصیبت میں ہیں یا پریشانی میں ہیں یا دکھ میں ہیں، تو بھی خدا ہمارے لیے کام کر رہا ہے، خدا کام کرتا ہے ہمارے اندر، خدا کا پاک روح کام کرتا ہے۔ ہم اگرچہ مصیبت سے گزرتے ہیں، ہم اگرچہ بیماری کے عمل سے گزرتے ہیں، ہم اگرچہ لوگوں کے لان تان کو سنتے ہیں، ہم اگرچہ مصیبت اور پریشانی کے اس بمر میں ہم رہتے ہیں، لیکن خدا ہمیں اسی میں کامل کرتا ہے، اور ہمیں ہمارے لیے کام کرتا ہے، اور شاید ہم اسے سمجھ نہ پائیں، اسے پہچان نہ پائیں، ہم اس کو وہ درجہ دے نہ پائیں، لیکن جب مصیبت بڑھتی ہی جاتی ہے تو پھر ہم اس کے اس مقصد کو جان لیتے ہیں، اور ایک بات یاد رکھیں، اس مصیبت میں جب ہم خدا کے قدموں میں آتے ہیں تو یہ ہمارے لیے آسان اور فائدہ مند ہو جاتا ہے، وہ دکھ کا عمل۔ اور ایک بات سے نشین کیجیے کہ روحانی لوگ بھی کبھی کبھی آپ سوچتے ہیں، کہتے ہیں کیا مجھ میں مسئلہ ہے، چرچ بھی جاتا ہوں،
कलाम भी सुनता हूं, खुदा ने रूह भी बख्शा है, लेकिन फिर भी ये मुसीबतें जा ही नहीं रही, फिर भी ये परेशानियों का अमल रुकता ही नहीं और आप मायूस हो जाते हैं। कहता हूं और क्या करूं। एक शख्स मेरे पास चर्च ऑफ लिविंग क्राइस्ट में आया और उसकी आंख से जारी थी। कहने लगे बिशप साहब मैं और क्या कर सकता हूं, मैंने तौबा भी की, मैंने बपतिस्मा भी लिया, मैं खुदा के घर भी आता हूं, कलाम भी पढ़ता हूं, सताइश भी करता हूं, लेकिन फिर भी ये दुखों का सिलसिला खत्म नहीं हो रहा। अजीजों, बाइबल ये बयान करती है कि खुदा के लोग भी, रूहानी लोग भी दुख से गुजरते हैं और उस दुख से जब वो गुजरते हैं तो दुआ और खुदा का कलाम इस तरफ रुझू करते हैं। मैंने ऐसे बहुत से लोगों को देखा जिन्हें दुआ करना ही नहीं आती थी, लेकिन जब वो मुसीबत में पड़े, बीमार हुए और जब बीमारी और उस मुसीबत से पहले कहा जाए कि दुआ करें, कहते मुझे दुआ नहीं आती, या फिर ये कि लोगों के सामने शर्म आती है कि मैं दुआ करूं, या मुझे अल्फाज ही नहीं मिलते, लेकिन जब वो दुख में होते हैं तो फिर उनके दिल से दुआ निकलती है, फिर उनके लबों से दुआ निकलती है, फिर वो आए करते हैं, फिर वो फरियाद करते हैं, अपनी मुसीबत में खुदा के हुजूर चलाते हैं। अब दुआ मर्द दुआ या खातून दुआ बन जाए। अजीजों, फिर वो दूसरों के लिए दुआ करने वाले बन जाते हैं, ना सिर्फ ये कि अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए। अजीजों, 2 अगस्त 1995 को मुझे स्किन कैंसर हुआ और उस कैंसर में मैंने अपने लिए दुआ की, खुदावंद को पुकारा, खुदावंद से इल्तजा की, उसके कलाम की तरफ रुजू किया और उस कलाम से ईमान बढ़ा और मैंने मुसलसल दुआ की और खुदा ने कैंसर को दूर किया और फिर वो मुसलसल जो दुआ अपने लिए की, आप कलाम की तरफ रुजू किया, अब मैं तो ठीक हो गया, मेरा कैंसर खत्म हो गया। मुझे खुदा ने 2 अगस्त 1995 को कामिल शिफा दे दी, लेकिन चूंकि अब मेरी हैबिट हो गई कि मैं दुआ करूं, अब मैंने उन लोगों के लिए जो दुख में हैं, उनके लिए दुआ करना शुरू कर दी। अजीजों, दुख में खुदा हमें तरबियत देता और दुख में खुदा हमें सिखाता है। आइए मेरे साथ खुदा के कलाम मुकद्दस में देखें इम्साल 30 बाब। इम्साल 30 बाब और उसकी 4 आयत को मैं पढ़ूंगा। यूं तो खुदा और इंसान की नजर में मकबूलियत और अकलमंदी हासिल करेगा, सारे दिल से खुदा पर तवक्कुल कर और अपने फैन पर तकिया न कर। जब आप खुदावंद से दुआ करेंगे ना, फिर आपने फैन पर तकिया नहीं, आपने टोटके नहीं। कई दफा हम खुद अपने खुदा से जुदा होकर अपने तजवीज करना नुस्खे आजमाते हैं तो वो मामला उल्ट हो जाए। चर्च में एक शख्स आया, उसे डायरिया था, उसे किसी से नहीं पूछा, डॉक्टर से नहीं पूछा, घर में दवाई पड़ी थी और जो के कॉन्स्टिपेशन में पेट को, यानी कॉन्स्टिपेशन को खत्म करने वाली दवाई है ना, उसे एक साथ 5 गोलियां खा ली और आया तो कहने लगा निडाल और बस वॉशरूम के पास ही बैठ गया। उसके बाद मैंने कहा क्यों, क्या बात, ऊपर नहीं जा रही? कह रहा बस बहुत। और फिर जब ऊपर आया तो उसकी बीवी बताने लगी, कहने लगी कि उसने ना अपनी मर्जी से, अपने फहम से उसने एक हाथ में नहीं 5 गोलियां खा ली, जो कॉन्स्टिपेशन को खत्म करने के लिए एक गोली खानी थी ना, वो उसे 5 खा ली।
उसे ये कि मेरा पेट ठीक हो जाए, डायरिया रुक जाए, लेकिन उससे डॉक्टर से कंसल्ट नहीं किया, उससे किसी और की राय भी नहीं ली, बल्कि अपनी राय अपने फहम से कभी कभी मुसीबत और दुख में, अब उसे तकलीफ थी, मुसीबत थी, दुख थी, परेशानी थी, और उसने खुद अपने लिए वो गोलियां तजवीज की और खा ली, और जिससे इतना के उसके लिए चंद मिनट्स भी जो है ना जब्त करना मुश्किल हो गया। अजीजो, उसने अपने फैन पर भरोसा किया। और इसी तरह दुख और मुसीबत में जब आप अपने फैन पर भरोसा करते हैं, आपका दुख और शिद्दत अख्तियार करता है। जब अपने फहम पर आप न खुदा के घर आते हैं, न खुदा के कदमों में झुकते हैं, बल्कि अपनी मर्जी से अपने टोटके लगाते हैं और अपनी मर्जी से अपना इलाज करते हैं, तो बजाय दुख दूर होने के आपका दुख बढ़ जाता है, आपकी मुसीबत में इजाफा होता है, परेशानी में इजाफा होता है। लेकिन कलाम खुदा में यहां पर इंसान तीसरा बाब और उसकी चौथी आयत में लिखा है, यूं तो खुदा और इंसान की नजर में मकबूलियत और कलबंदी हासिल करेगा। पांचवी आयत को सुनिए, इंसान तीसरा बाब पांचवी आयत, सारे दिल से खुदा पर तवक्कुल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर। जब आप दुआ करते हैं, फिर आप अपने फहम पर तकिया नहीं करते, बल्कि खुदा पर भरोसा करते हैं, खुदा से फरियाद करते हैं, और खुदा यही चाहता है आप उस पर तवक्कुल करें, उस पर भरोसा करें, और जब आप उस पर भरोसा करेंगे तो वो कभी आपको शर्मिंदा नहीं होने देगा, बल्कि आपके दुख को दूर करेगा। इसलिए खुदा चाहता है, खुदा मसले को तो हल करना चाहता है, लेकिन खुदा ये भी चाहता है कि आप दुआ करें, और खुदा ये भी चाहता है आप कलाम को पढ़ें, और जब आप दुआ करेंगे, कलाम को पढ़ेंगे, तो खुदा पर भरोसा करेंगे, उस पर तवक्कुल करेंगे, अपने फहम पर तकिया नहीं करेंगे, बल्कि उसकी मर्जी और उसकी रजा को जानेंगे। अजीजो, एक बात ज़हन-नशीन कीजिए, हर एक को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हम मुश्किलात में, मसाइल में हम गुजरते हैं, तो खुदा सिर्फ ये चाहता है हम उसके हुजूर आए, और कभी कभी खुदा की नाफरमानी करते हैं और दुख जिंदगी में आता है, लेकिन खुदा इंतजार करता है कि ये बंदा ये गुनाह से तायब हो जाए और मेरे कदमों में आए, और मैं इसे मुआफ करूं। और नहीं आता, दुख और खुदा बढ़ाता है, लेकिन फिर भी नहीं आता, फिर खुदा उसमें शिद्दत पैदा करता है, और बिलाकर फिर वो मसलसल खुदा से दूर रहता है और तौबा नहीं करता, तो फिर उसका दुख उसकी जान को ले लेता है। फिर साथ देखिए पहली तवारीख दसवां बाब और उसकी तेरहवीं आय, पहली तवारीख दसवां बाब और उसकी तेरहवीं आयत में लिखा है, सो सौल अपने गुनाह के सबब से जो उसने खुदाम के जू किया था मरा, इसी कि उसने खुदाम की बात न मानी, और इसलिए भी कि उसने उससे मशवरा किया जिसका यार जिन था, ताकि उसके जरिए से दरियाफ्त करे, और उसने खुदाम से दरियाफ्त न किया, सो उसने उसको मार डाला और सल्तनत यसी के बेटे दाऊद की तरफ मुंतकिल कर दी। अब खुदा के कलाम मुकद्दस में हम देखते हैं कि खुदा ने चाहा कि ये तब्दील हो जाए, ये बदल जाए, दुख में डाला, बुरी रूह से सिताती है, लेकिन फिर भी वो तायब नहीं हुआ कि खुदा मसले को हल करे, और फिर भी वो खुदा की बात को नहीं मानता। पहली तवारीख दसवां बाब तेरहवीं आयत में लिखा है, सो सौल अपने गुनाह के सबब से जो उसने खुदा के हुजूर किया था मरा। अब उसकी मौत का सबब उसका गुनाह, और वो गुनाह जो खुदा के खिलाफ किया है,
और खुदा इंतजार करता रहा लेकिन वो तायब नहीं हुआ। खुदा इंतजार करता रहता है। आप बीमार होते हैं, परेशान होते हैं, दुख आता है, खुदा मुंतजर होता है कि ये मेरे पास आएगी, ये मेरे पास आएगा, बल्कि खुदा हुक्मन भी कहता है कि मेरे पास आओ, खुदा मशवरतन भी कहता है ऐ बोझ के दबे हुए सब लोगों मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा, लेकिन फिर भी नहीं आते, ना आते हैं, ना गुनाह का इकरार करते हैं, ना आते हैं, ना खुदा से माफी मांगते हैं, और खुदा मुंतजर रहता है। और बाइबल ये बयान करती है, इसका दुख दूर हो सकता था, इसकी मुसीबत खत्म हो सकती थी, लेकिन ये खुदा की बात को नहीं मानता रहा, बल्कि मुसलसल नाफरमानी करता रहा। अब उसको खुदा ने उस गुनाह के सबाब से गुनाह जिंदगी का खात्मा कर देता है। लेकिन जैसा हमने शुरू में सुना कि अगर हम कूड़े खाने से बदी दूर होती है, खुदा दुख में डालकर हमें बदी से दूर करता है, या बदी को हम अपनी जिंदगी से दूर करें और फिर हमारा दिल साफ हो जाए, हम यीशु के लहू से धुल जाएं, फिर शिफा है, फिर मसला हल है, फिर परेशानी दूर है, फिर दर्द और तकलीफ और मुसीबतें और बदहाली फिर आपकी जिंदगी से खत्म होगी। लेकिन अगर सौल की तरह आप रुझू नहीं लाते, तो खुदा ने सौल को बहुत टाइम दिया लेकिन उसने खुदा की बात को न माना और आखिरकार वो गुनाह में मर गया। और इसी तरह खुदा के कलाम मुकद्दस में हम देखते हैं कि खुदा तो हमारे मसले को हल करना चाहता है, लेकिन हम नहीं चाहते कि मसला हल हो, इसी के गुनाह नहीं छोड़ती, इसी के उसके कदमों में नहीं आती, इसी के उसके कलाम को नहीं सुनते और उससे दुआ नहीं करते। मिर्सा देखिए यकूब का आम खत पांचवा बाब और उसकी 13वीं आयत में लिखा है, अगर तुम में कोई मुसीबत सदा हो तो दुआ करे। अब खुदा कहता है कि मुसीबत सदा हो तो दुआ करे, लेकिन अगर आप मुसीबत में भी दुआ नहीं करते, मुसीबत में भी खुदा की तरफ रुझू नहीं लाते और मुसीबत में भी उसके कलाम को नहीं सुनते, तो फिर दुनिया की भी ताकत मुसीबत को आपकी जिंदगी से दूर नहीं कर सकती। खुदा चाहता है आपकी जिंदगी से दुख दूर हो, लेकिन उसके लिए वो चाहता है कई दफा ईमान के बगैर ही, ईमान और बेईमानी की मिली जुली कैफियत के साथ दुआ करते हैं, लेकिन उससे मसला हल नहीं होता, उससे परेशानी नहीं जाती, उससे प्रॉब्लम का सलूशन नहीं होता, लेकिन उस वक्त होता है जब हम सच्चे दिल से खुदा के ताबे हो जाते हैं, जब हम अपने दिल को उसके हुजूर लाते हैं और कहते हैं यीशु मेरे दिल को अपने लहू से धोकर पाक कर और मेरी जिंदगी अब तेरी है, मैं तेरा हूं, मैं तेरी हूं। और जब आप जाते हैं फिर वो बहुत हसीन काम करते हैं। इसी तरह एक बहुत गरीब आदमी के पास जगह थी, टूटी फूटी बेकार सी खराब तरीन और सतह जमीन से 4 फुट नीचे, लेकिन गुजारा बेचारा गुजारा कर रहा था। फिर बहुत ज्यादा तंगदस्त हो गया, उसे वो जगह बेच दी और एक ऐसे शख्स के पास आ गई जो बहुत मालदार था। अब मलकियत बदल गई तो जगह का नक्शा भी बदल गया। उस शख्स ने सबको क्या किया, गिरा दिया और नीचे तक उसकी बुनियादों को उसे खोल डाला, वो सारी निकाल दी और उसके बाद उसने बहुत मजबूत बुनियाद रखी
और वही जो टूटा फूटा घर था, साल डेढ़ साल के बाद एक बंदा गुजरा तो छह मंजिल बिल्डिंग देखी, तो भाई यहाँ तो एक टूटा फूटा घर था, मैंने तो वो निशानी रखी थी, तो वो कहाँ घर गया? उसने कहा जी वो घर तो बिक गया। मैंने कहा वहां से मैंने सीधा जाना था, फिर इधर टर्न करना था, तो मैंने उस जगह, उन्होंने कहा ये घर वही है, अलबत्ता इसका मालिक बदल गया। पहले एक गरीब आदमी था इसका मालिक, लेकिन अब अमीर तरीन आदमी हो गया। इसी तरह जब आप अपने आप को मसीह की मलकियत बना दें और मसीह के हो जाएं, तो वो तो बादशाहों का बादशाह, फिर आपकी जिंदगी में वो बीमारी को जड़ से निकालकर नई बुनियादें सेहत की रखेगा और खूब सेहतमंद कर देगा। उसने तो छह मंजिल बनाई, हमारा यीशु तो बदल 600 मंजिल बना। यानी मैं बयान करना चाहता हूं कि इस कदर उसके पास है। अगर आप बीमार हैं तो वो कमजोरी और बीमारी की बुनियादों तक उनको खोद कर नई बुनियादें सेहत की रखे। माशी बदहाली है तो उस बदहाली को वो खोद कर खुशहाली की बुनियादें रखेगा, इसलिए कि वो मालिक बदल गया है। अब आप अपने नहीं रहे बल्कि आप यीशु के हो गए, और जब आप यीशु के हैं तो फिर अभी इसकी कोई कुवत छू नहीं सकती। एक बदरू गिफ्ता लड़की आई, मैंने उसके लिए दुआ की तो उसने कहा ये मेरी है। मैंने कहा अब ये यीशु की है, अब ये यीशु की मलकियत है। और उससे पहले मैंने उस लड़की से इकरार कराया कि अब मैं अपने गुनाह को छोड़ती हूँ और तौबा करती हूँ, अब मैं यीशु की हूँ, यीशु ने मुझे अपने खून से खरीद लिया। मैंने इकरार कराया, उसके बाद ना जब तो वो बुरी रुके नहीं, ये मेरी है। मैंने कहा ये यीशु की है, और फिर ऐसा ही हुआ, उसको वहां से जाना पड़ा। मैंने कहा मैं इसे लेकर जाऊं, ये मेरी है। लेकिन जब वो यीशु की हो गई, उसकी जरूरत ना हुई कि उसे ले जाए, बल्कि उसे जाना पड़ा। जब तक आप स्ट्रॉन्ग फुटिंग के साथ, मजबूत कदमों के साथ मसीह के हुजूर और उसके पास नहीं आते, तो मसला हल नहीं होता। लेकिन खुदा चाहता है आपका मसला हल, और उसके लिए आप मसीह के कदमों में आए। वो आपके ईमान को जांचता है और थोड़े से ईमान के साथ नहीं बल्कि कामिल ईमान के साथ आपका मसला हल हो। खुदा के कलाम मुकद्दस में मत्ती की इंजील, मत्ती की इंजील 8वां बाब, और उसकी 25वीं आयत में लिखा है, उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा ऐ खुदावंद हमें बचा, हम हलाक हुए जाते हैं। उसने उनसे कहा ऐ कम एतकाद, डरते क्यों? कम एतकाद, लिटिल फेथ। जब आप लिटिल फेथ या कम एतकादी के साथ उसके पास आते हैं ना, तो फिर एक खौफ सा भी होता है। लेकिन जब आप कामिल एतकाद के साथ आते हैं ना, फिर आपकी जिंदगी में खौफ नहीं है। मुझे जब स्किन कैंसर हुआ तो मैं थोड़े ईमान के साथ नहीं, बड़े ईमान के साथ उसके रसूल आए, और कोई खौफ नहीं कि अब मैं मर जाऊंगा, पता नहीं खुदा ठीक करेगा भी या नहीं, मेरी शिफा होगी भी कि नहीं, बल्कि 100% मेरा ईमान था कि खुदा यकीनन 100% मुझे शिफा दे। और जब आपका ईमान थोड़ा सा है तो उसमें थोड़ा ईमान है थोड़ा खौफ है, वो मिक्सचर होता है, ईमान और खौफ का मिक्सचर। और खौफ और ईमान के की अमेजश से आपके लिए कुछ हो नहीं सकता। लेकिन अफसोस कि आप ईमान के साथ खौफ की अमेजश में हैं, और अब अगर अमेजश में हैं
आपको ये कि पता नहीं ठीक होगी भी या नहीं, और ईमान भी है कि आए, आप ईमान के साथ आए कि खुदा ने शिफा देगा, लेकिन फिर ये खौफ भी है पता नहीं आज ही मिलेगी या पता नहीं कब मिलनी है। अब आपके ईमान के साथ खौफ जुड़ गया, मिक्स हो गया, तो आपके ईमान का ग्राफ नीचे होना शुरू हो जाएगा और आपके लिए मौजा नहीं हो सकता। लेकिन अगर आप खौफ को दूर कहते बस खुदा करेगा, उस औरत ने क्या किया, उसे ये नहीं सोचा पता नहीं कल हो सकता मिले शिफा या ना मिले, लिखा है उसने ये सोचा कि मैं उसे छूलूंगी तो अच्छी हो जाऊंगी। कोई खौफ नहीं है कि छूंगी तो पता नहीं अच्छी होंगी या नहीं होंगी, चलो ट्राई करके देखती हूं, ऐसा नहीं, बल्कि कामिल ईमान, कामिल भरोसा, कामिल यकीन कि छूलूंगी तो अच्छी हो जाऊंगी। असल है ईमान की कामिलियत कि मैं छूलूंगी, और उसका ये एतकाद है बस मैंने छू लिया तो मैंने ठीक हो जाना है, मैंने छू लिया तो मेरा मर्स जाता रहेगा, मैंने छू लिया अगर ये 12 बरस से खून जारी है लेकिन मैंने छू लिया तो मेरा मर्स, मेरा मसला, मेरी तकलीफ और मेरी अजियत, मेरी बीमारी और मेरा दुख मेरी सदगी से जाता रहेगा। ये है ईमान। खुदा दुखों में हमारे ईमान को बढ़ाना चाहता है, और कैसे बढ़ेगा, दुखों में कलाम को पढ़े और कलाम को सुने। अजीजों, YouTube पर सरमन है, मुझे पंजाब से फोन किया है, उसे कहा मिशन साहब इस कदर तकलीफ थी रात हुई 3:30 बजे, बस एक ऐसा अबीस का कोई काम था कि मैं डर गया और मैं उठ के बैठ गया। क्या लेकिन मैंने कहा दुआ कर, फिर मैंने कहा हो सकता है सोए हूँ, फिर मैंने अचानक कहने की मेरा मोबाइल को हाथ एकदम, वो यूट्यूब पहले से खुली थी, मैंने ऐसे प्रेस किया और उसके बाद ना मुझे याद आया कि आपकी पैगाम है, कहने की मैंने वही सुने और कहने की सुना और सो गए और उसके बाद कोई खौफ कोई डर नहीं आया। इसलिए कि हमारे ईमान को खुदा बढ़ाता है, और जब खुदा बढ़ाता है तो कोई नहीं जो उसे खत्म करे। मैं पंजाब में मैं गया तो मुझे उन्होंने कहा कि मिशन साहब आपको यहां ना स्टे करना इस कमरे में, क्या ठीक है। तो दोनों मियाँ भी मेरे पास बैठे रहे, 3:30 बजे तक बैठे रहे। तो मुझे कहने लगे कि इस कमरे में खास तौर पर आज आपको हमने इसलिए सुलाया है कि इस कमरे में बड़ा अजहा आता है, और हमने तो जब भी इधर सोए ना तो बस हम डर के मारे भाग गए, और आज जब आप आए तो हमने कहा कि आप यहाँ सोएंगे। मैं सोया, अब जरा भी मेरे अंदर खौफ नहीं, इसलिए कि मेरे अंदर ये ईमान कि यीशु ने अस्ताह के सर को कुचला हुआ, तो मेरे साथ मेरा यीशु। अब वो समझ रहे थे कि हम जी बिशन साहब को अकेले सुला के ना सो जाएंगे अपने कमरे, लेकिन मेरे साथ मेरा खुदा। ईमान खौफ नहीं है कि मैं यहां रहूंगा और पता नहीं, ये तो बेचारे इस कमरे में आते नहीं और आज मेरे लिए इन्होंने इस कमरे में इंतजाम किया है, और उसके बाद मैं आ गया तो उन्होंने कहा कि मिशन साहब आप सोए, सुबह मुझसे पूछा कुछ हुआ, मैंने कहा मुझे तो कुछ नहीं हुआ, फिर उसके बाद वो भी सोना शुरू हो गया और मुझे फोन किया, कहने लगा मिशन साहब उस दिन से हम भी उस कमरे में सोते हैं, कोई उधर नहीं बचा। क्या खुदा हमारे मसीह को हल करता है, लेकिन जब हम खुदा के कदमों में आए, और मैंने उनसे कहा कि आप अपने उस तौबा करें, फिर उन्होंने शेयर किया, उन्होंने कहा कि बस हम ना इसी की वजह से के पास गए और वो मसला, बस उसके बाद से मुसीबतें बढ़ती गई। अजीजो, खुदा चाहता है कि आप अपने उन कोताहियों और गुनाहों का इकरार करें,
और जब हम इकरार करते हैं तो खुदा हमारी सारी कोताहियों, हमारे सारे गुनाह, हमारी सारी बदअमालियों को अपनी कुदरत कामला से मुआफ करता और हमें पाक करता। और जो मसाइल हमें दरपेश हैं उन मसाइल को भी वो हल करता, खुदा आपके लिए काम कर सकता, खुदा आपके मसाइल को हल कर सकता। लेकिन वो चाहता है कि आप अपनी जिंदगी को तब्दील करें। और सौल का हमने सुना कि वो गुनाह के सवाल से मर गया। खुदा नहीं चाहता हमारी मौत, खुदा नहीं चाहता ये दुख और मुसीबत मौत तक पहुंचाए, बल्कि वो चाहता है कि इसी दुख में हम उसको शख्सी निजात इला कबूल कर ले और वो हमारे दुखों को दूर करे, ताकि हम उन सारे मसाइल से निजात हासिल करें। अब मसीह ने, आइए मेरे साथ जरा देखिए मत्ती की इंजील 8वां बाब और उसकी 26वीं आयत में लिखा, उसने उनसे कहा, ऐ कम एतकादु डरते क्यों हो? तब उसने उठकर हवा और पानी को डांटा और पड़ा अमन हो गया। उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है आपकी जिंदगी में अमन करना, उसके लिए मुश्किल नहीं है आपकी जिंदगी से मसले को दूर करना, उसके लिए मुश्किल नहीं है कि आप बे औलाद है तो आपको औलाद नहीं मिल सकती, वो आपको औलाद दे सकता है। और अबलीस के सारे काम को आपकी जिंदगी से हमेशा के लिए खत्म कर सकता है और यकीनन करे। कब? जब आप दुखों में उसके कदमों में आ जाए और अपने आप उसके हवाले कर, फिर वो किसी नेमत और किसी चीज से आपको महरूम नहीं रखता। आइए अपने सर को झुकाएं, सब सर झुक जाएं और आज जो चाहते हैं उनके मसाइल को खुदा हल करे वो अपने पांव पर खड़े हो जाए। आज खुदा आपके मसले को हल करना चाहता है, वो चाहता है कि आपका मसला हल हो जाए, वो चाहता है आपका दुख जाता रहे, वो चाहता है कि आपको औलाद की बरकत दे। उसके लिए आज उसके हुजूर आए, वो किसी नेमत से आपको महरूम नहीं रखना चाहता, सारी नेमतों से आपको नवाजना चाहता है। अपने दोनों हाथ को बुलंद कर लीजिए और मेरे पीछे कहीं सब सर चुप जाए और सब आंखें बंद हो, खुदा के सुगा कर अपने आप को उंडेल दे। खुदा के बेटे यीशु, तेरा शुक्र हो तूने मुझसे कलाम किया, मैं इस कलाम को दिल से कबूल करता हूँ और मैं ईमान रखता हूँ कि तू जिंदा है और कादिर है, कुदरत और कुव्वत में लासानी है। ऐ खुदा मुझे अपने लहू से धोकर पाक कर, मैं तेरे हुजूर आकर अपने गुनाहों, बदअमालियों और बुरी गुफ्तगू के लिए, बुरे कामों के लिए तेरे हुजूर माफी चाहता हूँ। ऐ खुदा मुझे मुआफ कर, अपने लहू से दो ताकि मेरी जिंदगी से दुख और तकलीफ जाती है। तेरा शुक्र ऐ खुदा मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आज तो मेरी जिंदगी में कुदरत के साथ काम करे। तेरा शुक्र आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र हो कि दुखों से बचाने के लिए तूने खुद दुखों को ले लिया और हमें सुख के लिए बुला लिया ताकि सुख और इत्मीनान दे। आई सिंधा खुदावंद इस वक्त तेरे बेटे और बेटियां जिन्होंने तेरे हुजूर आकर अपने गुनाहों का इकरार किया है, तो इनके गुनाहों को मुआफ कर, इन्हें धो पा कर, तेरा शुक्र तेरी तारीफ करता हूँ यीशु के नाम से, आमीन।
Teşekkür ederim.